أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أمين يا رب العالمين. اس سیشن میں میری امید تو ہے کہ دو کمپیرسن ہو جائیں, لیکن پہلے کمپیرسن سے بات شروع کرتے ہیں, جہاں تک پہنچی دیکھتے ہیں 20 منٹ کے اندر اندر کیا کچھ کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی نے سورہ قاف کی آیت میں, دوسری آیت میں, قاف سورہ نمبر 50, فرمایا ہے بل عجیب ان جاءہم منذر منہم فقال الکافرون ھذا شیء عجیب. انہیں بڑا عجیب لگتا ہے, انہوں سے مطلب ہے قریش, ان لوگوں کو بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ ان کو ایک وارننگ دینے والا, کوئی انذار دینے والا, کوئی خبردار کرنے والا انہی میں سے آ گیا. ابھی اور فقال الکافرون, پھر کافر کہتے ہیں, اور انہوں نے کہا ھذا شیء عجیب, یہ بڑی عجیب چیز ہے, یا یہ عجیب شے ہے. ٹھیک ہے, اب یہ پہلی بات سمجھنے کی کوشش کر لیں کہ یہ انہیں عجیب کیوں لگا. اصل میں یہ بڑی لاجیکل سی بات ہے, اگر آپ کو کوئی خبردار کرنے آ رہا ہے, کوئی ایسی خبر لے کے آ رہا ہے جو آپ کے پاس ہے نہیں, اگر آپ کے پاس خبر ہوتی تو آپ کو خبردار کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اگر آپ کو وارننگ کرنی ہے کسی نے تو وہ باہر سے کوئی خبر لے کر آئے گا. اب کیونکہ وہ انہی میں سے ہیں اور وہ کہیں باہر تو گئی نہیں خبر لانے کے لیے, تو یہ کہتے ہیں اس کو باہر کی خبر کہاں سے آ گئی, تو ہمارے ساتھ ہی تھا, اس نے کہا مکہ چھوڑ کے کہاں گیا یہ, کہ اس کے پاس خبردار کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ بڑی, بہت بڑی, جس کو نبع العظیم کہا گیا ہے قرآن میں, بہت بڑی خبر, یہ کہاں سے لے کر آ گئے, یہ تو عجیب سا معلوم ہوتا ہے. اچھا خیر, سمپل سی آیت ہے کہ انہیں یہ عجیب لگا کہ انہی میں سے ایک خبردار کرنے والا آ گیا, ایک منذر آ گیا, اور پھر کہتے ہیں کہ یہ عجیب چیز ہے, ھذا شیء عجیب. یہ عربی بہت سمپل سی ہے, ھذا شیء عجیب, یہ عجیب شے ہے. اسی طرح کی آیت سورہ صاد میں ہے, سورہ صاد سورہ نمبر 38, اس کی پانچویں آیت ہے. وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِّنْهُمْ, سمجھنے کی کوشش کریں دوبارہ, دیکھنا پہلی آیت سے کوئی سملیرٹی ہے, کوئی تشابہ ہے کہ نہیں. انہیں عجیب لگا کہ انہی میں سے کوئی خبردار کرنے والا آ گیا, وہی بات ہو رہی ہے نا. اچھا, وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّاب, پھر کفار نے کہا, کافروں نے کہا کہ یہ جادوگر ہے اور بہت دوبارہ بار بار جھوٹ بولنے والا ہے. کذاب جھوٹا نہیں ہوتا, کاذب ہوتا ہے جھوٹا, کذاب ہوتا ہے جو جھوٹ بار بار بولے, یہ بار بار جھوٹ بولنے والا جادوگر ہے, یہ کہا گیا انہیں. اچھا, اجعل الالہۃ الہن واحدہ, کیا اس نے ہمارے تمام الہوں کو لے کے, ہمارے تمام خداؤں کو لے کے ایک ہی خدا بنا دیا. ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو واقعی بہت ہی عجیب بات ھے. ایک دفعہ کہا ھذا شیء عجیب, یہ عجیب بات ھے. دوسری دفعہ کہا ان ھذا لشیء عجاب, اس میں بے شک یہ تو بہت ہی عجیب بات ہے. یعنی بہت, دو دفعہ میں نے کہہ دیا اردو میں, کیونکہ سینس نہیں بڑھتی اردو میں, لیکن میں کچھ بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اس کو عربی میں تین مرتبہ مزید ایمفیسائز کیا گیا ہے. ایک آیت سورہ صاد کی ہے, دوسری آیت سورت قاف کی ہے. ان دونوں آیتوں میں زمانی فصل ہے, یعنی ایک آیت ایک زمانے میں نازل ہوئی, ایک دوسرے زمانے میں نازل ہوئی, ہو سکتا ہے دونوں میں سالوں کا فرق ہو. پہلی آیت میں کیا بات عجیب لگی کہ خبردار کرنے والا آیا ہے, ایک بات. اچھا, دوسری آیت میں جو سورہ صاد کی آیت ہے اس میں کیا بات عجیب لگی؟ پہلی بات عجیب لگی کہ وہی بات جو پہلے تھی, یعنی ان میں ایک ایک کا مناسبت ہے دونوں میں. ٹھیک ہے, اس کے مزید کیا کوئی اور بات عجیب لگی؟ ہاں, دوسری بات جو عجیب لگی کہ یہ جادوگر ہے. تیسری بات یہ عجیب لگی, اور چلیں اس کو کہہ لیں ایک ایکسٹرا بات ہے کہ یہ جادوگر ہے. دوسری ایکسٹرا بات ہے کہ یہ بار بار جھوٹ بولتا ہے. تیسری ایکسٹرا بات کیا ہے کہ اس نے تمام خداؤں کو لے کے ایک خدا بنا دیا. یعنی پہلی آیت اور دوسری آیت میں تین باتوں کا اضافہ ہے, تین مزید باتیں ہیں جو مجھے عجیب لگتی ہیں. یہ مسئلہ ہے نا. اب تین باتیں عجیب لگتی ہیں, پھر آیت کو پڑھیں ان ھذا لشیء عجاب, اور دوسری آیت ہے ھذا شیء عجیب. اگر ان دونوں لفظ, ان الفاظ کو کمپیئر کیا جائے تو اگلی آیت میں تین ڈیوائسز ہیں, تین ادوات انہیں عربی میں کہتے ہیں, تین لفظی اضافے ہیں جس سے بات میں توکید, بات کی اہمیت کو ظاہر کیا جا رہا ہے. پہلی بات ہے انا, بے شک. پہلی آیت میں انا کا لفظ استعمال نہیں تھا, صرف بات کیا تھی؟ ھذا شیء عجیب, یہ عجیب بات ہے. اب کہا جا رہا ہے یہ بے شک ایک عجیب بات ہے.
फिर पहली आयत में कहा था हादा शही उन, अब कहा है इन्ना हादा ल शही उन। ये लाम जो है ना ये बहुत के लिए इस्तेमाल होता है अरबी में, यानी यह अदात तौकीद, अरबी में कहना आसान है, इंग्लिश में कहते हैं डिवाइस ऑफ एम्फेसिस, अ प्रपोजिशन ऑफ एम्फेसिस। इंग्लिश में, उर्दू में पता नहीं अदाती का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं शायद, या एक हर्फ एक लफ्ज़ी इजाफा है जिससे बहुत या तौकीद या अहमियत ज़ाहिर होती है। फिर तीसरा जो है, पहले सेशन में आपसे बात की थी अजीब और उजाब के फ़र्क में। अजीब आम लफ्ज़ है, जो चीज़ अजीब हो, और उजाब किसे कहते हैं जो बहुत ही अजीब हो। तो तीन इजाफे इस इन आयात में, और फिर तीन हरूफ का इजाफा, तीन डिवाइसेस का इजाफा जिससे शौक में 3 डिग्री का फ़र्क आ गया, यानी मुनासिबत है कलाम में, एक मुनासिबत है जो आम इंसान के लिए जब बोले तो वो मुमकिन ही नहीं है। अच्छा, इससे इस मिसाल से आगे बढ़ने से पहले मैं इस आयत के बारे में एक और कॉमेंट भी कर दूँ। हम आम तौर पर समझते हैं कि जब रसूल सल्लम को जादूगर कहा गया या बार बार झूठ बोलने वाला कहा गया तो ये उनकी तोहन थी, और वाकई तोहन तो थी, लेकिन इसमें एक तरह से एक तज़ीम भी थी, एक कॉम्प्लीमेंट भी था, वो भी समझने की कोशिश कर लें। पहले इंसान ये सुनता है तो ज़रा शौक में आता है, उनको जादूगर कहा गया, इसमें तारीफ़ कहाँ से आ गई, समझने की कोशिश करें। मैंने पहले भी जिक्र किया था आपसे कि जब कुरान पढ़ा जा रहा है तो क्या कोई जादू की ट्रिक दिखाई जा रही है कि जो है छड़ी सांप बन गई, या टोपी में से खरगोश निकल आया, या हाथ में से परिंदा निकल आया, या एक कार्ड था 100 कार्ड बन गए। कुछ देखने की चीज़ है या सुनने की चीज़ है? कुरान सुनने की चीज़ है। और सुनकर कभी किसी ने कहा है, किसी आम आदमी ने सुनकर कहा है ये तो जादू है? ये तो कभी नहीं कहा। जादू का लफ्ज़ कौन इस्तेमाल करता है? जो अजीब सी चीज़ देखे या अजीब सी चीज़ सुने? जो देखे, अजीब सी चीज़ देख के इंसान कहता है ये तो जादू है भाई। अब कुरान को जादू कहना, और बाय द वे जादू के बारे में भी एक बात समझ लें, जादू कब कहा जाता है हर कल्चर में, अरब कल्चर में भी जादू इसलिए नहीं कहा जाता कि कोई बहुत बड़ा जादूगर है और उसके पास कोई स्पेल्स वगैरह हैं और वो ही हैज़ अ मैजिक वांड एंड हैरी पॉटर एंड ऑल ऑफ दैट। नो, जादू उस वक्त लफ्ज़ इस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब आप की कॉमन सेंस की हदूद के अंदर कोई बात समझ नहीं आ रही, यानी इस ये जो मेरे सामने पेश किया जा रहा है ये इतनी अजीब सी चीज़ है जिसको साइंस एक्सप्लेन नहीं कर सकती, कॉमन सेंस एक्सप्लेन नहीं कर सकती, ये तो बहुत बड़ी चीज़ है यार, ये तो जादू ही होगा। यानी जादू कहना किसी कान है, ये असल बात कहना चाह रहा था मैं। अगर किसी को किसी चीज़ को जादू कहा तो इस तरह से कहा कि मैं इसको कॉमन सेंस या जो देखी सुनी देखी चीज़ है उसके थ्रू मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, 5 सेंसेस जो हमारी हैं उसके थ्रू मैं इस बात को एक्सप्लेन नहीं कर सकता, इसका ताल्लुक किसी और अ पावर बियॉन्ड, किसी और ताकत से है जो मेरी सेंसेस से बाहर है, इसको जादू ही कह सकते हैं। यानी जादू किसी चीज़ को कहना या किसी को जादूगर कहना, उसके कलाम को जादू मांगना, ये भी एक तरह का ईमान ही है कि ये कोई आम चीज़ नहीं है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम को जादू कहना भी एक तरह से ईमान ही था। इस तरह से कहना कि यार ये इसको शेर तो नहीं कह सकते, ये शेर से कोई और ही चीज़ है, ये शेर नहीं है, ये पागलों का कलाम नहीं है। किसी ने काहिन कहा था कि ये लोग जो उल्टी सीधी बकबक करते रहते हैं ये उनका कलाम है, या ये मजनून पे जिन चढ़ा हुआ है। तुफैल इब्न अमर अद्दौसी, तुफैल इब्न अमर अद्दौसी दोस्त के कबीले से थे, मक्का के नहीं थे, और वह मक्के आ रहे थे सिर्फ हज करने, हज वो शिर्क वाला हज। तो मक्के वालों ने, क्योंकि वो बड़े मशहूर थे अपने कबीले के और शायर थे बहुत बड़े, उनको मक्के से बाहर ही आके मुलाकात करके कहा देखें हम आपकी बड़ी इज्जत करते हैं, आप ज़रा मक्के आ रहे हैं ज़रा एहतियात करना, मक्के में कोई पागल सा आदमी है। उन्होंने कहा, हम नहीं कहते, उन्होंने कहा कि उसका नाम मोहम्मद है, ये पता नहीं क्या पढ़ता रहता है, जिस पे पढ़ता है उस पे पता नहीं कोई जादू सा हो जाता है, हमें आपकी फ़िक्र है, आप मक्के मत आएँ, आप वापस चले जाएँ, कभी और आ जाना, अभी हमारे यहाँ ये मसला चल रहा है। तुफैल इब्न अमर अद्दौसी को इतना डराया कि वो वापस जाने को तैयार हो गए, लेकिन कहा लेकिन मैं इतनी दूर से आया हूँ हज करने आया हूँ, मैं कम से कम एक दफ़ा तो ज़्यारत कर लूँ काबे की, मुझे जाने दो अंदर। उन्होंने कहा अच्छा ये करो, ये थोड़ी सी कोर्क है ये अपने कानों में डाल लेना फिर चले जाओ, क्योंकि गलती से भी वास्ता पड़ गया किसी मुसलमान से या रसूल से और कुरान सुन लिया तो पता नहीं क्या आफत आ जाएगी तुम पर, पता नहीं भूत तुम पर भी चढ़ जाएगा, तुम ज़रा एहतियात करना। तो उसको ये कान में लगाने के लिए ना कोर्क उसको दे दी और वो चले गए मक्के चले गए बेचारे। अब जा रहे हैं तो कुछ पहचान दिया कि वो मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुछ कुरान पढ़ रहा है, तो फौरन कान में ठोंस के भागना शुरू हो गए। अब कान में ठोंस के भाग रहे हैं तो ख़ुद से ख्याल आया मैं अपने कबीले का सबसे अजीम शायर हूँ, मुझे अल्फाज से डर लग रहा है, सिर्फ लफ्ज़ों से डरता हूँ मैं, क्या हो गया है मुझे, छोड़ो मैं भी सुनता हूँ क्या बात कर रहे हैं।
उतार के वापस गए, कुरान सुना, मुसलमान हुए, फिर ये कहानी सुनाते हैं। सुभान अल्लाह। इसी को वो सहर कहते हैं। इंसान पे जो असर इसका होता था उसको वो एक्सप्लेन नहीं कर सकते थे, क्या हो गया इस इंसान को, इस इंसान की जिस चीज़ों से इसको मोहब्बत थी अब उस चीज़ों से उसको नफरत है। जिस तरह सोता था अब और तरह सोता है, जिस तरह उठता था अब और तरह उठता है, जो खाता था अब नहीं खाता, जो बोलता था अब नहीं बोलता, जिस चीज़ में वक्त गुजारता था बिल्कुल नहीं गुजारता, बिल्कुल ही बदल गया, तो कुछ और ही इंसान बन गया, इसको क्या हो गया है? ये सहर है, इसके अलावा इसकी कोई और एक्सप्लेनेशन नहीं है। कोई साइकोलॉजिस्ट इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, कोई थेरेपिस्ट एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ये कौन किस किस्म का हिप्नोसिस है जो इस कुरान ने किया है, ये तो जादू ही होगा, इसलिए उनको जादूगर कहा गया। यानी ये कुरान के असर की अजमत है कि उसको जादू कहा गया, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम की क़ुव्वत है कि उन्हें जादूगर कहा गया। ये एक तरह से तोहमत है, एक तरह से इल्ज़ाम है, लेकिन दूसरी तरफ से इस दीन के पैगाम की क़ुव्वत का और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम की उनकी बलागत की उनकी फसाहत की क़ुव्वत का एतराफ़ है। अच्छा, दूसरी तरफ और क्या कहा? सिर्फ जादूगर नहीं कहा, और क्या बात की थी? बार बार झूठ बोलने वाला, बार बार झूठ बोलने वाला, इसको भी समझने की कोशिश करें। इंसान जो झूठा होता है ना, ख़ासकर जादूगर जो झूठा होता है, जादूगर असल में लोगों को ये कन्विंस करने की कोशिश करता है कि मैं जो कर रहा हूँ ये बड़ी गैबी ताकत है, कुछ जिन मेरे पास आते हैं और वो मुझे हवा में उड़ाते हैं और ये करते हैं और वो करते हैं, झूठ मूठ कहानी बनाता है, वो कहानी बनाता है। जैसे मैं अपने बच्चों के साथ मैट्रिक्स करता हूँ, उन्हें मैं कोई सवाल देता हूँ और मैं कहता हूँ आई कैन गेस द आंसर, मैं जवाब दे देता हूँ, अब हाउ डिड यू नो, मैं क्या कहता हूँ? मैजिक, दैट्स मैजिक, नो बट टेल मी द सीक्रेट, नो इट्स मैजिक, मैं इंप्रेस करने की कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा, अगर मेरी ट्रिक पता चल गई कि असल में ये कैलकुलेशन है, इसके थ्रू ये जवाब मिलता है, इसमें कोई मैजिक वाली बात नहीं है, अब मैं दोबारा उसी ऑडियंस को ट्रिक कर सकता हूँ कि नहीं? अब तो नहीं, अब ये झूठ मुझे किसी और को जाके सुनाना है। अगर एक दफ़ा मेरी पोल खुल गई तो मैं दोबारा उन लोगों के पास नहीं जा सकता, क्योंकि उन लोगों को मेरे राज का इल्म है, अब उन पर मेरा ये झूठ नहीं चलेगा, क्योंकि सहर एक तरह का झूठ ही है ना। और अगर उसके जो राज हैं वो एक दफ़ा खुल जाएँ और झूठ जाहिर हो जाए, तो फिर वो इंसान वापस यहाँ नहीं आएगा, वो कहीं और जाके किसी और ऑडियंस को ढूंढेगा। अब रसूल को कहा गया अलैहिस्सलाम, बड़ी अजीब बात है, ये इंसान एक दफ़ा नहीं, क्या बार बार यही झूठ बोलता है, बार बार वही झूठ बोलता है, और मुख्तलिफ लोगों से कि उन्हीं लोगों से, उन्हीं लोगों के पास वापस आके, उन्हीं लोगों के और उनके तजुर्बे में कोई और झूठा हो तो एक दफ़ा झूठ बोल के क्या करता है? कहीं और जाता है। और अगर वापस भी आएगा तो कोई नया झूठ लेकर आएगा, पुराना झूठ तो खुल चुका, उसका भेद तो खुल चुका, अब वो इस्तेमाल नहीं कर सकता, अब तो कोई नई बात लानी पड़ेगी। लेकिन रसूल के केस में जब वो वापस भी आते हैं, क्या कोई नई बात करते हैं या वही बात करते हैं? वही बात करते हैं। इस तरह का झूठा हमने कभी देखा नहीं, बल्कि काजिब नहीं कज़्ज़ाब कहने में उन कुरैश के मुंह से भी इस बात का एतराफ़ निकल गया कि ये रसूल बात छोड़ता नहीं, उनका एक मिशन है, वो उसको क्विट करने को तैयार नहीं है, एक दफ़ा बताएंगे, दूसरी दफ़ा बताएंगे, तीसरी दफ़ा बताएंगे, ये लोग झूठा कह दें, काजिब कह दें, मजनून कह दें, गालियां दे दें, धक्के मार दें, वो फिर वापस आएंगे, फिर सुनाएंगे। और इस तरह का झूठा हमने कभी देखा नहीं, इस तरह की कमिटमेंट हमने कभी देखी नहीं, इस तरह की सब्र और इस तरह की इस्तेकामत हमने कभी देखी नहीं। ये कज़्ज़ाब के अंदर मुज़मर है। यानी आप उन अल्फाज पे भी, जिन अल्फाज में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ बात की जा रही हो, उनमें भी एक तारीफ छुपी हुई है, उनमें भी उनकी कमिटमेंट की दाद है। इन्ना हादा लसाहिरुन कज़्ज़ाब।